अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए ऐसी अच्छी वीडियो बनाते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। 1 कप आटा, 1 कप सूजी और इसको अच्छे से मिलाएंगे। और इसमें गूंदने के लिए पानी जो डालेंगे वो हम थोड़ा सा गुनगुना कर लेंगे। और हमें आटा ऐसे गूंदना है जैसे कि पूड़ी के लिए बिल्कुल टाइट। आधा घंटा हो चुका है। अब हम इसको दोबारा से मुक्की देंगे। सबसे पहले हम एक पेड़ा बनाएंगे। गोलगप्पे बनाने के लिए हमने ये छोटी सी एक कटोरी ली है। अब इसे हम शेप बना देंगे। अब जो एक्स्ट्रा आटा है वो हम निकाल लेंगे। अब इसको हम साइड पे कर लेंगे और इसको थोड़ा थोड़ा सा बेल लेंगे। इसको ये शेप दे देंगे। अब हम गोलगप्पे तलने के लिए तेल को अच्छे से गरम करेंगे। तेल जो है वो अच्छे से गरम हो गया। अब इसको ठंडा करेंगे और गैस के फ्लेम को सिम कर देंगे। अब हम गोलगप्पे तलना स्टार्ट करेंगे। गोलगप्पे तलने के लिए हमें तेल का पूरा ध्यान रखना है। ये ज़्यादा तेज़ गरम नहीं होना चाहिए, मीडियम होना चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे धीरे धीरे। हमने गोलगप्पे बना लिए हैं। अब हम गोलगप्पों को ठंडा करने के लिए रख देंगे और तब तक इसका पानी वानी तैयार करेंगे। इमली को आधे घंटे के लिए गुनगुने पानी में भिगोकर रखना है। अब इमली को अच्छे से हमने इसे मैश करके छान लेंगे इसको। अब हम डालेंगे धनिया। हम डाल देंगे इसमें पुदीना। पुदीना और धनिया हमने अच्छे से धो के रख लिया इसे। और अदरक के हम ऐसे टुकड़े कर लेंगे और इसको डाल देंगे। हरी मिर्चें डाल देंगे, हींग डाल देंगे इसी में, काली मिर्च, नमक, थोड़ा सा डाल देंगे इसमें पानी।
अब ये पेस्ट जो है वो बिल्कुल तैयार है। आप इस पेस्ट से कम 2 जग पानी गोलगप्पे का बना सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी में डाल देंगे 2 बड़े स्पून पेस्ट, इमली का पानी। आप इमली के पानी की जगह नींबू भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच भुना हुआ जीरा डालेंगे। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच काला नमक। अब डाल देंगे इसमें बूंदियाँ। अब इस सब को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डाल देंगे बर्फ और इसको अच्छे से चिल्ड करेंगे।